वेलकम बैक स्टूडेंट्स, वेलकम टू माई चैनल द लर्निंग नेवर एंड्स। सो टुडे आई हैव कम विद अ न्यू चैप्टर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। दिस इज़ इन द एनसीईआरटी बुक्स। सो स्टूडेंट्स, अर्लियर यू हैव स्टडीड अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ पॉलीनोमियल्स। सो एनी पॉलीनोमियल विच इज़ ऑफ डिग्री 2 एंड इज इक्वल टू 0, दैट इज़ कॉल्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन। सो यू मस्ट बी नोइंग अबाउट द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन इज ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू 0। इक्वेशन मीन्स व्हेन इट इज इक्वेटिंग टू 0, व्हेन इक्वल टू साइन इज देयर, देन इट इज इक्वल टू समथिंग, सम वैल्यू 0, राइट। तो इट रिप्रेजेंट एंड विद डिग्री 2, सो इट दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन। सो लाइक हेयर ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, हेयर डिग्री ऑफ एक्स इज 2, सो क्वाड मीन्स 2, so it is called quadratic equation. So let us understand more by a given example. Suppose a charity trust decides to build a prayer hall, right? So prayer hall charity trust want to build, having a carpet area kitna hai, that is 300 square meters, and length is also given, with its length 1 meter more than the twice its breadth. Jo length hai, that is more than one twice of its breadth. सो हेयर लेट अस सपोज द ब्रेथ ऑफ हॉल इज एक्स मीटर। एक्स मीटर हमने ले लिया ब्रेथ को, राइट। तो लेंथ विल बी ट्वाइस ऑफ एक्स प्लस 1, सो इट विल बिकम 2x प्लस 1। सो ऑटोमेटिकली वी नो दैट एरिया इज इक्वल टू 300 मीटर स्क्वायर। तो लेंथ इज 2x प्लस 1 एंड ब्रेथ इज एक्स, बिकॉज वी हैव टेकन हेयर ब्रेथ इज एक्स, राइट। तो एरिया इज लेंथ इन टू ब्रेथ, सो एरिया फॉल इज इक्वल टू 2x प्लस 1 मल्टीप्लाई बाय एक्स is equal to 300. 300 is the area given, right? So now it has become a quadratic equation. See, 2x squared plus x minus 3. 300 will go to left hand side, and minus, it will become minus, and equation become equal to 0. Now it has taken the become equal to the standard equation. Standard equation is ax squared plus bx plus c is equal to 0, right? Comparing it to the standard equation, here a is equal to 2, right? If we compare it with the standard equation, b is equal to 1 and c is equal to minus 300, right? So this is the standard equation. Now let us understand more quadratic equations. So standard form of quadratic equation, as I told you earlier, ax squared plus bx plus c is equal to 0. You have to keep this in your mind. So let us understand how to make a quadratic equation. कि from our day to day life जो scenarios होते हैं, उससे quadratic equation कैसे बनेगी, और हम उसको will further study कि कैसे उनको solve करना है, how to find their solutions. So like students, by the name itself, if this equation is quadratic, it has 2 degree, that means it has 2 roots. 2 roots होंगे, और it means it has 2 solutions, right? So consider this example. John and Jivanti together have 45 marbles. Together means total marbles जो उनके पास हैं, that is 45. Both of them lost 5 marbles each, and the product of the number of marbles they now have is 124, right? So we would like to find out how many marbles they had to start with. So let us understand how to make a quadratic equation. We will understand through a board. Let us do some board work. So this is the quadratic equation, class 10th I have made, and ax squared bx plus c is equal to standard form of quadratic equation. So let the number of marbles, John ke marbles humne x le liye, to Jivanti ke paas kitne honge, right? Total 45 hai, to Jivanti would definitely have 45 minus x honge, clear? Up to here it is clear. And now both of them have lost the 5 marbles each. So अभी इनके पास, जॉन के पास मार्बल होंगे x minus 5. It is with the John के marbles, and Jivanti would have 45 minus x minus 5. Right? This is Jivanti's. This is now they have, because they have lost, right? तो हमें यही find out करना है कि पहले उनके पास कितने marbles they, like means how much they had marbles they had. So we have to find the value of x here. So it is also given that the product of their marble is equal to 124, right? So inka product le lijiye, x minus 5 and 45 minus x minus 5 is equal to 124.
4. Clear? So this become 40 minus x, right? And this become x minus 5. So let us multiply. This is become 40x minus 40 multiplied by 5, 200 minus x square minus plus 5x equals 124, right? So this minus 124 will arrange it properly, like x square will come in the arrange it in the standard form, x square plus 5x plus 40x will become 45x, right? And this minus 200, this will come to this side, will become minus 324 is equal to 0. Clear? And now take this minus signs to other side. Now equation has become x square minus 45x plus 324 equals 0. Clear? Now this equation, x square minus 45x plus 324 equals 0, is called the standard form of equation, or called the quadratic equation, right? तो यहाँ से हमें पता चलता है कि कैसे quadratic equation हम बनाते हैं, right? So let us understand more by taking some other example, how to find out the solution of these quadratic equation, कि किसी quadratic equation के solution कैसे निकालना है. So if you want to find out its quadratic equation solution, you can take any example, right? So let us take example 2x square minus 5x plus 3 is equal to 0, right? So solution निकालने के जो methods होते हैं, first is factorization method. I'm going to tell you about the factorization method, right? And one another method is there where we use completing the square method. So that I'll explain you later. अभी हम factorization method करेंगे. Consider an equation 2x square minus 5x plus 3 is equal to 0. Clear? अभी ये given है, right? हमें इनका factors कैसे करने होते हैं? हमें factors बनाने होते हैं. Like यहाँ पे जो a और c है, right? a c, इसका multiplication if we find, ये कितना है? 3 2's are 6, right? तो ये जो 6 के हमने factors निकालने हैं कि that should suiting the value of b, b की value बननी चाहिए, वो factors हमने लेने हैं. 6 के factors हो सकते हैं 3 2's are 6, right? या 6 1's are 6. तो अभी कौन से factor इसमें suit होंगे कि it should balance the value of b also. तो अगर हम minus 3x minus 2x लें, right? minus 3x minus 2x हम आगे ले लेंगे, minus 2x minus 3x. देखिए 3 2's are 6, माइनस माइनस प्लस, राइट? तो ये 6 की वैल्यू बन रही है, ठीक है? और अगर हम इनको प्लस करें, माइनस 2x प्लस माइनस 3x, राइट? तो ये हो जाएगा माइनस 5x. मींस बैलेंस कर रही है ये बी को, बी भी बैलेंस होना चाहिए, साइंस भी बिल्कुल आपके बिल्कुल बैलेंस होने चाहिए, अदरवाइज प्रॉब्लम हो जाती है, राइट? सो नाउ इट हैज़ बिकम 2x स्क्वायर माइनस 2x माइनस 3x प्लस 3 इज इक्वल टू 0. हम अगर 6 1 ये अगर 6 और 1 के अगर हम फैक्टर्स हम लेते हैं तो दैट विल नॉट सूट. माइनस 6 एस प्लस एक्स जो है वो भी हम ले सकते हैं, राइट? तो बट ये जो है इट विल नॉट, अगर हम इनको सॉल्व करें इट विल नॉट बैलेंस द साइंस ऑफ द इक्वेशन. तो ये इसके बीच में फिट नहीं हो पाएंगे, क्लियरली? सो टेक एस 2x एज अ कॉमन, अगर इसमें से 2x कॉमन लिया तो इक्वेशन विल बिकम x माइनस 1, राइट? इसमें आप माइनस 3 कॉमन लेंगे, राइट? तो इक्वेशन विल कम x माइनस 1 इज इक्वल टू 0. देखो माइनस 3x, देन 3 वन ज़ 3, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, राइट? तो नाउ इट हैज़ बिकम 2x माइनस 3, दिस विल कम टुगेदर, 2x माइनस 3 विल कम टुगेदर एंड x माइनस 1 जो है इनमें से एक ले लेते हैं इक्वल टू 0, राइट? हमारा हमें किस चीज़ से पहचान होती है कि वी आर डूइंग राइट सम, कि ये जो बीच के जो हमारे ब्रैकेट्स में जो हमारे नंबर्स होते हैं दैट शुड कम इक्वल, लाइक एक्स माइनस वन एक्स माइनस वन, अगर ये इक्वल आते हैं दैट मीन्स वी आर डूइंग राइट, राइट? तो इससे हमारे वेरीफाई हो जाता है. सो इधर 2x माइनस 3 इज इक्वल टू 0 या x माइनस 1 इज इक्वल टू 0. तो कंसिडर कीजिए 2x माइनस 3 इज इक्वल टू 0 और x माइनस 1 इक्वल टू 0, राइट? तो ये हो जाएगा आपका 3 विल गो दैट साइड 3, 2 विल बी डिवाइड 3 बाई 2, राइट? x 3 बाई 2 आ जाएगा, इसमें x इज इक्वल टू 1 आ जाएगा. सो दैट मीन्स x इज इक्वल टू 1 एंड x इज इक्वल टू 3 बाई 2 इज द सोल्यूशन ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन 2x square minus 5x plus 3 इज इक्वल टू 0.
क्लियर. सो देखिए, दिस इज क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैविंग डिग्री टू, दैट मीन्स इट हैज़ टू सोल्यूशन. टू सोल्यूशन मीन्स इट हैज़ टू रूट्स. क्लियर. सो दिस इज द वे वी कैन फाइंड द सोल्यूशन ऑफ अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन बाय फैक्टराइजेशन मेथड. मीन्स फैक्टर्स निकालने होते हैं. तो वॉट एवर द वैल्यू वी हैव ए एंड सी, उसको मल्टीप्लाई करके हमने बी को सेटिस्फाई करना है. उसके फैक्टर्स निकाल के, उसके बी को सेटिस्फाई करके वी कैन फाइंड आउट द फैक्टर्स. सो दिस वॉज द फर्स्ट मैथड, राइट. लेट अस अंडरस्टैंड मोर, थोड़ा सा कर लेते हैं. सो यस, दीज फैक्टर्स आर ऑल्सो कॉल्ड द जीरोज ऑफ द, अभी हमने कन्फ्यूज नहीं होना है कि ये जो सोल्यूशन होता है दैट इज ऑल्सो कॉल्ड द जीरोज, इनको हम जीरोज भी कहते हैं, राइट. तो वी हैव जीरोज ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन. वी हैव फाउंड द रूट्स ऑफ द 2x² - 5x + 3 = 0 बाई फैक्टराइजेशन इन टू टू लीनियर फैक्टर्स एंड इक्वेटिंग ईच फैक्टर टू जीरो. नाउ कंसिडर वन मोर एग्जाम्पल. हम ये एग्जाम्पल ले लेते हैं जिसमें स्क्वायर रूट इज द फैक्टराइजेशन करनी है हमने. स्क्वायर रूट होगा बी वाली टर्म. सो अनदर एग्जाम्पल इज 3x² - 2√6x + 2 = 0, राइट. अभी यहाँ पे a कितना है, a 3 है एंड c कितना है 2 है, यानी 6. a इज मल्टीप्लाई बाई c 6. अभी हमने 6 के रूट्स लेने हैं, राइट. हमें फैक्टर्स बनाने हैं. तो 6 के फैक्टर्स, लेकिन b सेटिस्फाई होना चाहिए 2√6, राइट. तो 6 को हम अंडर रूट सिक्स लिख सकते हैं, राइट. अंडर रूट सिक्स मल्टीप्लाई बाई अंडर रूट सिक्स, यानी ये 6 बनेगा. तो वी विल टेक दिस अंडर रूट सिक्स. तो ये हो जाएगा, वी कैन टेक इट लाइक माइनस अंडर रूट सिक्स एक्स. अगर माइनस अंडर रूट सिक्स एक्स एक्स अगर लें, देखिए माइनस अंडर रूट सिक्स एक्स माइनस इट विल बिकम 2√6x, राइट. ये सेटिस्फाई कर रहा है इसको, बी को सेटिस्फाई कर रहा है एंड इट विल बिकम 3x², राइट. ठीक है. सो नाउ टेक अंडर रूट 3x. क्लियर. अंडर रूट 3x हम इसमें से कॉमन ले लेंगे. अंडर रूट 3x, देखिए 3 को अगर देखें तो अंडर रूट 3 जो होते हैं वो 3 होता है. तो अंडर रूट 3 नीचे अंदर आ गया, तो x रह गया, एक x ले लिया हमने, x ले गया. ठीक है. तो अंडर रूट 3 और अंडर रूट 3 2 6, तो अंडर रूट बाहर आ जाएगा. तो ये हो जाएगा अंडर रूट 6, राइट. x हम ले चुके हैं बाहर. सिमिलरली हम इसमें से अंडर रूट 2 कॉमन ले लेंगे, तो इसमें भी अंडर रूट 3x माइनस अंडर रूट 2 आ जाएगा हमारा. देखिए अंडर रूट 2, ये अंडर रूट 6x बन गया, राइट. माइनस माइनस प्लस हो गया, 2 2 2 2 अंडर 2 2 बन गया. क्लियर. तो ये सेटिस्फाई कर रहा है. तो इस अंडर रूट 3 को ये इकट्ठा कर लेंगे, अंडर रूट 3x माइनस अंडर रूट 2 कर लेंगे. दिस इज वन रूट एंड अनदर रूट इज अंडर रूट 3x माइनस अंडर रूट 2, राइट. इक्वेटिंग दैम इक्वल टू 0, दिस इज सेकेंड रूट. अब इनको इक्वल टू 0 करके देखिए, 0 दोनों की सेम वैल्यू ही आएगी बिकॉज बोथ आर कमिंग सेम, राइट. अंडर रूट 3x माइनस अंडर रूट 2 इज इक्वल टू 0. तो अंडर रूट 3x इज इक्वल टू अंडर रूट 2, x इज इक्वल टू अंडर रूट 2/3. और इसमें भी सेम आ जाएगी, x इज इक्वल टू अंडर रूट 2/3, राइट. देखिए टू वैल्यूज आ गई हैं. सो हैविंग अ सेम सोल्यूशन, सो बाय दिस मैथड, बाय फैक्टराइजेशन मैथड, वी हैव कम टू नो दैट दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन 3x² - 2√6x + 2 = 0 has two solution, that is x is equal to under 2 by 3 and under 2. The zeros of this quadratic equations are under 2 by 3 and under 2 by 3. Clear? Zeros का मतलब क्या होता है? Zeros का मतलब होता है कि अगर हम वो x की कौन सी value हम डालें जिससे ये equation जो है 0 के बराबर हो जाए. So means x is equal to under 2 by 3 and under 2 by 3 is this value is the zero of this quadratic equation. Clear, students? So up to here we have understood the factorization method of solving the quadratic equation, right. In my next video I'll explain you how to solve the quadratic equation through completing the square method. So I hope you understand this video and concept is clear to you. So I request you to like and subscribe my channel and give me the comments what type of lessons further you want to study. And I'll explain that. Thank you so much. Have a great day.